हेलो दोस्तों ये हमारे पास वीवो का Y53 फ़ोन है। इसमें की दिक्कत ये हो रही है कि इसमें आवाज़ बिल्कुल हल्की आ रही है, साउंड बिल्कुल हल्का निकल रहा है, रिंगटोन बिल्कुल हल्की हो रही है। तो दोस्तों ये दिक्कत कैसे हो जाती है, और आपका रिंगर अगर सही है और फिर भी ये प्रॉब्लम हो रही है तो ये कैसे प्रॉब्लम हो जाती है, यही सब बताएंगे इस वीडियो में। तो वीडियो पर बने रहिए। दोस्तों आपको बताते हैं कि देख लीजिए, आपको दिखा देते हैं। पीछे हमने ऑलरेडी इसको ओपन कर रखा है फ़ोन को। तो देख लीजिए यहाँ पर कॉइल लगी होती है जो दोस्तों ये देख लीजिए यहाँ सप्लाई इसकी मिल रही थी, बट इसमें साउंड बिल्कुल नहीं हो रहा था, बिल्कुल आवाज़ नहीं निकल रही थी। तो रिंगर चेक किया हमने, रिंगर स्पीकर भी ठीक था, इसका कोई दिक्कत नहीं थी। इसमें देख लीजिए रखा है, बिल्कुल सही है ये, फिर भी दिक्कत इसमें हो रही थी। तो दोस्तों देख लीजिए हमने इसको हटा रखा है, और हम क्या करेंगे दोस्तों, इसको शॉर्ट कर देंगे, मतलब डायरेक्ट कर देंगे यहाँ से। तो उसके बाद हम देखते हैं कि इसमें आवाज़ कैसी आती है, क्योंकि इसमें आवाज़ काफ़ी हल्की आ रही थी और एक कॉइल सही काम नहीं कर रही थी। तो आप इसको डायरेक्ट कर देंगे तो आपकी आवाज़ सही हो जाएगी। तो हम इसको डायरेक्ट करके फिर चेक करते हैं। तो फ्रेंड देख लीजिए हमने जंपर यहाँ पर लगा दिए, 2 जंपर लगा दिए हैं यहाँ पर। इसको डायरेक्ट कर दिया हमने, कॉइल लगी थी तो आवाज़ कम हो रही थी। तो हम इसको लगा चेक करते हैं, इसको लगाएंगे और चेक करते हैं। तो इस तरीके से दिक्कत अगर कोई होती है आपको, तो इस कॉइल को आप डायरेक्ट कर देंगे यहाँ से। तो फ्रेंड देख लीजिए हमने इसको लगा दिया, अब इसको चेक करते हैं। देख लीजिए आपको दिखाई हमने, आवाज़ बढ़ गई है। तो इस तरीके से अगर आपकी आवाज़ कम है और आपका रिंगर ठीक है और स्पीकर ठीक है आपका, तो आवाज़ इस तरीके से बढ़ाएंगे आप, तो कॉइल को आपको डायरेक्ट कर देना है, आपकी आवाज़ सही हो जाएगी। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ऐसे वीडियो मैं आपके लिए आता रहता हूँ। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।